तो आज मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ नोकिया 105 की। ये 4th एडिशन है। पहले भी इसका आ चुका है, आप देख सकते हो। तो देखते हैं कैसा है फ़ोन। स्पेसिफिकेशंस देख लो इसके। तो ये मैंने ब्लैक कलर में मंगाया है। बैटरी तो अभी नहीं है वैसे। चार्जर USB दिया हुआ है यहाँ पे। बैटरी लगा के ऑन कर लेते हैं इसे। ये ऑन हो गया फ़ोन हमारा। जैसे देख सकते हो आप यहाँ पे चार्जिंग पॉइंट है, टॉर्च दिया हुआ है यहाँ पे। और तो मैं इसे बूट कर लेता हूँ। देख सकते हो आप, मैं मेनू देख सकते हो। तो और तो कुछ नहीं है दिखा।